नमस्कार दोस्तों आपका हमारे YouTube चैनल मेडिकल नॉलेज में स्वागत है। तो दोस्तों आज हम रिव्यू करेंगे सुवालिन की टैबलेट के बारे में, जो कि हमदर्द कंपनी की है दोस्तों, जो कि कफ और कोल्ड दोनों के लिए है। दोस्तों अगर आपको किसी प्रकार की खांसी हो रही हो, जुकाम हो रहा हो, कोई इन्फेक्शन हो रहा हो गले में दोस्तों, तो उसके लिए बहुत ही बढ़िया मेडिसिन है, ये आयुर्वेदिक है दोस्तों। इसका MRP है 65 रुपये और जो कि इसमें 60 गोलियाँ होती हैं। ये आपको किसी भी आयुर्वेदिक शॉप और मेडिकल स्टोर से दोस्तों बड़ी आसानी से मिल जाएगी दोस्तों। इसके अंदर है तुलसी, मुलट्ठी और बंसा, जो कि दोस्तों गले के लिए भी है और कोई कोल्ड वगैरह हो उसके लिए बहुत ही इफ़ेक्टिव दवाई है दोस्तों। इसके पाउच भी आते हैं। अगर आपने पूरी बोतल नहीं लेनी है तो इसके पाउच भी ले सकते हो आप किसी मेडिकल स्टोर से जाके, जो कि आपको 3 या 4 रुपये का बड़ी आसानी से एक पाउच मिल जाएगा दोस्तों। अगर आपने ये ले ली दवाई तो आपको कोई एलोपैथी दवाई खाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी दोस्तों। इसका बहुत ही अच्छे रिजल्ट है। और किसी भी व्यक्ति को, जो भाई है मेरे या किसी को भी किसी प्रकार की थ्रोट में इन्फेक्शन हो रही है तो आप ये ले सकते हो। तो दोस्तों आपको अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और वीडियो को शेयर करिए, ताकि जिस किसी को भी व्यक्ति को प्रॉब्लम हो तो वो इसका बेनिफिट उठा सके। धन्यवाद दोस्तों।